हेलो, गुड मॉर्निंग टू ऑल। ये हमारे पास एक सेट आया था, इसमें सिम का स्लॉट का फॉल्ट था। तो हम कैसे चेक करेंगे सिम का? देखिए, ये क्लैम्प मीटर है। क्लैम्प मीटर से भी हम चेक कर सकते हैं कंटिन्यूटी में करके। यहाँ पे कंटिन्यूटी में कर दिए हैं। देखिए, वहाँ रीडिंग दिखाएगा। इसमें देखिए रीडिंग दिखा रहा है चेक करने पे। यहाँ भी दिखा रहा है, ये भी ठीक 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 है। अब दूसरा चीज़ यहाँ से भी देख सकते हैं, दोनों एक ही है, मीटर का काम करता है। यहाँ भी रीडिंग दिखा रहा है, रीडिंग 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 दिखा रहा है। इसमें भी रीडिंग दिखा रहा है, ये भी ठीक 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 है। ठीक कर दिए हैं।